कुछ भी नहीं होगा। वॉइस नहीं चल रही कोई ऐसा भी हो नहीं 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 नहीं। किस चीज़ का? सर्विस बंद हुई थी, व्हाट्सएप प्रॉब्लम आ गई थी सर्वर पे व्हाट्सएप की। व्हाट्सएप भी था, इंस्टा भी बंद था, फेसबुक भी बंद था। मैसेज आ गया वो सेल ये किसी ने हैक कर दिया था। इसने व्हाट्सएप है ना उसका वो सेल कर दिया। उसके फेसबुक का नहीं है जो मार्क क्या नाम है वो तो पहले ही कर दिया था शुरू में, 4 साल पहले सेल कर दिया था जब ये व्हाट्सएप स्टार्ट ही हुआ था। जब ही सेल कर दिया था इंडियन कंपनी को, फेसबुक को। दोनों ही बंद हो जाए, फेसबुक भी बंद हो जाए, व्हाट्सएप भी बंद हो जाए। तुम्हारा काम निकल गया ना, इसलिए तो तुम्हारी उम्र निकल गई, तुम्हारी हो गई काम, तो तुम ऐसे बोलो। सही है ना। बहुत आसानी है भाई, बिजनेस अच्छा चल रहा है इसके ऊपर। अपनी जब फेसबुक तो बंद हो जाती है, अनाड़ी बनने के लिए अच्छा लगता है। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हाँ ये भेजना था ना। जिनको लिखना भी याद पहले पता क्या था ना भाई, ईमेल नहीं मिली तो भाई ये तो दो डबल टिक हो गया इसके ऊपर। पढ़ तो लिया तुमने, हाथ पाँव कट जाते हैं। ठीक है।